Hello everyone, today we are going to discuss the point fermented foods. Now, before starting towards the point, we should understand what is fermented food. Fermented foods are defined as the food produced through controlled microbial growth and the conversion of food components through the enzymatic action. In this process, the food is undergone through fermentation process. मतलब यहाँ क्या किया जाता है, बाई यूजिंग डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म वी पर कन्वर्ट द फूड कंपोनेंट्स थ्रू डिफरेंट एंजाइमेटिक एक्शन. व्हाट इज द नीड फॉर टू कन्वर्ट द फूड्स इनटू फर्मेंटेड फूड, और या फिर फर्मेंटेशन प्रोसेस फूड पर क्यों कैरी आउट करनी चाहिए? बिकॉज इट इंक्रीजेज द क्वालिटी ऑफ फूड एंड इट ऑल्सो इंक्रीजेज द हेल्थ कंपोनेंट्स of which are necessary to improve the health of any organism. Fermented foods have been passed through the process of lactofermentation, in which natural bacteria feed on sugar and starch in the food, creating lactic acid. Now what happens in generally all the fermented foods and beverages, lactic acid bacteria is the dominant microorganism, is mostly used microorganism is lactic acid bacteria. Since lactic acid fermentation is considered as a major contribution. Why there is necessary to pass the food through lactofermentation process is because this process preserves the food and creates beneficial enzyme. Now, why these beneficial enzymes or vitamin B, omega 3 fatty acids and various strains of probiotics. Due to this process, what happens? Different types of beneficial enzymes are developed inside the animal's body or human body. Whoever consumes this fermented food, different types of vitamins can be produced, which helps in the growth and regulation of the organism or the animal, those who consume these fermented foods. Now there are different types of fermented foods. For example, fermented soybean products. There are different types of fermented soybean products such as kefir. And then different types of fermented fish products are also there. Fermented vegetable products are there, fermented breads and porridges products. Porridges are nothing but just like oats. Porridges, generally it is taken in the breakfast, and these porridges are developed from different types of grains. Alag alag type ke grains lekar, for example, wheat hoga ya fir oats honge, unhe dry karke un par kuch different types of process karke, ये जो ग्रेन्स है विद इट इज सोक्ड विद द हेल्प ऑफ मिल्क. इनसाइड द मिल्क वी कैन टेक इट एज अ ब्रेकफास्ट विच गिव्स अस डिफरेंट टाइप्स ऑफ हेल्थ बेनिफिट्स. एंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ अल्कोहलिक बेवरेजेस आर ऑल्सो द एग्जाम्पल्स ऑफ फर्मेंटेड फूड. नाउ व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ फर्मेंटेड फूड्स और द एडवांटेजेस ऑफ fermented food. First and most important advantage of fermented food is it acts as a probiotics. Now probiotics are nothing but directly live organisms taken in the adequate amount, which gives us the health benefits. Or probiotics can be defined as live microorganism, which when administered in adequate amount confers the health benefit on the host. मतलब लाइव ऑर्गेनिज्म डायरेक्टली होस्ट को या फिर एनिमल को या फिर ह्यूमन बीइंग को डायरेक्टली दिया जाता है, जिसकी वजह से उसकी मेटाबॉलिक प्रोसेस इम्प्रूव हो सकती है. फॉर एग्जांपल योगर्ट, आफ्टर हैविंग अ मील इफ वी टेक योगर्ट, इट हेल्प्स प्रॉपर डाइजेशन एंड इट इज एन एग्जाम्पल ऑफ प्रोबायोटिक. प्रोबायोटिक मे बी कंज्यूम्ड आइदर एज अ फूड कंपोनेंट और एज अ नॉन फूड प्रिपरेशन. The ability of probiotic to serve in the product and become active when entering the consumer's gastrointestinal tract. मतलब जब probiotic हम लेते हैं, वो जब after entering in the gastrointestinal tract, then this probiotic gets activated and then
it starts performing its role. And main advantage of probiotic is it improves the health and digestion, and also it improves the immunity of the host. This is the first significance or advantage of fermented food. Second one is flavor enhancement. When we add fermented food, adds food flavor and aroma. It makes the food palatable. Palatable means it increases the flavor and aroma of the food. Aroma means nice smell comes from the fermented food, and its taste also increases. Next one is improvement of nutritional quality. When fermented food can be more nutrition than the unfermented food. Microorganism generally it is considered that it performs catabolic processes, but microorganism not only catabolic process, that is they break down more complex compound, but they can also perform anabolic processes by synthesizing several complex vitamins like growth factors. मतलब ये nutritional quality कैसे improve करता है, because fermented food में क्या होता है, जो भी microorganism present होते, these microorganism performs anabolic process. Anabolic process मतलब simple components से वो क्या कर सकते, complex components like vitamins या फिर growth factor develop कर सकते, और ये vitamins या फिर growth factor हमारे जो भी बॉडी की डेवलपमेंट होगी या फिर ग्रोथ एंड रेगुलेशन की जो भी प्रॉपर्टीज होगी वो क्या करेंगे, इम्प्रूव कर सकते हैं. एंड सेकेंड मैकेनिज्म बाय विच फर्मेंटेड फूड कैन एनहांस द न्यूट्रिशनल वैल्यू इज स्पेशली क्या होता है, प्लांट मटेरियल इन्वॉल्व्स डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंजाइमेटिक एक्शंस. प्लांट्स में कुछ ऐसे एंजाइम्स होते हैं जो क्या कर सकते हैं, सेल्युलोज का या फिर हेमिसेल्युलोज का डिग्रेडेशन कर सकते हैं या फिर डाइजेशन कर सकते हैं. लेकिन ह्यूमन बॉडी में क्या होता है, वी लैक दिस एंजाइमेटिक एक्शन. सो टू रिलेट दिस पॉलीमर्स और टू डाइजेस्ट दिस सेलुलोज हेमिसेलुलोज और रिलेटेड पॉलीमर्स बाय ह्यूमंस इनटू शुगर सिंपल शुगर डेरिवेटिव्स, fermented food can play a important role. The acidic nature of this fermentation product enhances the activity of microbial enzyme, which leads in the breakdown of this cellulosic material and helps in the proper digestion. Next is lactose intolerance. Now what happens, the inability to digest lactose in lactase deficient individual, what happens, agar koi bhi human being jo jiske andar lactase enzyme present nahi hai ya fir wo lactase deficient hai, aise human being mein ya fir aise animal ke body mein agar lactose enter hota hai, to lactose ka concentration increase hone ki wajah se use different types of डिसीज हो सकते हैं, या फॉर एग्जांपल डायरिया हो सकता है या फिर एब्डोमिनल पेन हो सकता है. तो ये अवॉइड करने के लिए जब हम फर्मेंटेड फूड कंज्यूम करते हैं, दिस फर्मेंटेड फूड कंटेन्स दिस लैक्टेज एंजाइम, और ये लैक्टेज एंजाइम क्या करता है, वो लैक्टोज का ब्रेकडाउन करता है, सो दैट द ह्यूमन बींग जो भी लैक्टेज लैक्टोज को टॉलरेट नहीं कर पाता है कर पाता था ड्यू टू लैक्टेज डेफिशिएंट होने के कारण, वो अब क्या कर सकता है, लैक्टोज को टॉलरेट कर सकता है या फिर उसका ब्रेकडाउन इजीली परफॉर्म कर सकता है. नेक्स्ट वन इज इम्प्रूवमेंट ऑफ इम्यून सिस्टम. नाउ सेकेंडरी प्लांट मेटाबोलाइट्स इंक्लूड पॉलीफिनॉल्स सच एज फ्लेवोनॉइड्स हैव एंटी ऑक्सीडेटिव एंड इम्यूनो मॉड्यूलेटरी actions. Generally जो भी secondary metabolites होते हैं, secondary metabolites are those which are directly involved in the growth factors.
ऐसे जो सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स है वो इन द फर्मेंटेड फूड इट इज़ डायरेक्टली सप्लाइड टू द इंडिविजुअल्स एंड दीज सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स लाइक फ्लेवर्ड्स दे हैव इम्यूनोमॉड्यूलेटरी एक्शन और एंटी ऑक्सीडेटिव प्रॉपर्टी विच इम्प्रूव्स द इम्यून सिस्टम ऑफ दैट इंडिविजुअल. नेक्स्ट वन इज मेंटेनेंस ऑफ इपिथेलियल बैरियर इंटीग्रिटी. जनरली क्या होता है ह्यूमन बॉडी के इंटेस्टाइन में या फिर अपर रिप्रोडक्टिव ट्रैक जो होता है वहाँ क्यूटेनियस मोनोलेयर प्रेजेंट होता है ऑफ इपिथेलियल सेल. इपिथेलियल सेल का एक मोनोलेयर या फिर सिंगल लेयर प्रेजेंट होता है इंटेस्टाइन के ऊपर और रिप्रोडक्टिव ट्रैक के ऊपर. ये इपिथेलियल सेल का रोल क्या होता है, इट एक्ट्स एज अ फंक्शनल बैरियर फॉर द हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म. वो क्या करता है, जो भी हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनकी एंट्री इंटेस्टाइन में या फिर रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में होने से स्टॉप करता है. तो ऐसे हार्मफुल ऑर्गेनिजम्स अगर अंदर आते हैं तो इट कैन कॉज डिफरेंट टाइप्स ऑफ इन्फेक्शन. ये इपिथेलियल बैरियर की जो इंटीग्रिटी है या फिर ये जो इपिथेलियल सेल्स की जो प्रॉपर्टी है वो मेंटेन करने के लिए या फिर इम्प्रूव करने के लिए फर्मेंटेड फूड्स क्या होते हैं, इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं. सो इट कैन मेंटेन इपिथेलियल बैरियर इंटीग्रिटी. नेक्स्ट पॉइंट इज प्रिवेंशन ऑफ टॉक्सिक इफेक्ट ऑफ माइकोटॉक्सिन. नाउ दीज माइकोटॉक्सिन इज प्रोड्यूस्ड बाय फंजाई. फंजाई क्या कर सकता है, माइकोटॉक्सिन प्रोड्यूस कर सकता है. एंड माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट इन वेरियस फर्मेंटेड फूड्स हैव द एबिलिटी टू डिग्रेड दिस माइकोटॉक्सिन. अगर ये माइकोटॉक्सिन किसी भी ह्यूमन बॉडी में एंटर होता है तो ये माइकोटॉक्सिन क्या कर सकता है, उस ह्यूमन बींग पर टॉक्सिक इफेक्ट कॉज कर सकता है. और हमारी जो नेचुरल प्रोसेस है वो उस नेचुरल प्रोसेस से हम ये माइकोटॉक्सिन डिटॉक्सिफाई नहीं कर सकते. सो जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म इस माइकोटॉक्सिन को डिग्रेड कर सकते हैं, ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म फर्मेंटेड फूड में क्या किए जाते हैं, सप्लाई किए जाते हैं. एंड दीज माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट इन वेरियस फर्मेंटेड फूड इनहिबिट्स द माइकोटॉक्सिन एब्जॉर्प्शन इन द गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट इन अनदर वे टू प्रिवेंट दिस टॉक्सिक इफेक्ट. वो क्या करता है, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में माइकोटॉक्सिन का एब्जॉर्प्शन नहीं होने देता. अगर वो हमारे गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल में एंटर ही नहीं करेगा तो वो क्या नहीं करेगा, टॉक्सिक इफेक्ट भी कॉज नहीं कर सकता. एंड हाउ इट परफॉर्म्स इट रोल इज, ईस्ट क्या करता है, वो फर्मेंटेड प्रोडक्ट में माइकोटॉक्सिन को जाके बाइंड हो जाता है. आफ्टर बाइंडिंग टू माइकोटॉक्सिन इट डिटॉक्सिफाई इट. देन नेक्स्ट पॉइंट इज अवेलेबिलिटी ऑफ न्यूट्रिएंट्स. एज डिफरेंट टाइप्स ऑफ minerals can be supplied in the fermented food through the these minerals can improve the nutrient availability of the food through different process like hydrolysis of folate or supply of minerals. And jo bhi nutrient content hai for food ka wo kya ho sakta hai, improve ho sakta hai. नेक्स्ट पॉइंट इज फोलेट बायोफोर्टिफिकेशन. नाउ फोलेट इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज विटामिन B9 आर इसेंशियल को फैक्टर इन द बायोसिंथेसिस ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स. न्यूक्लियोटाइड्स के सिंथेसिस में इसेंशियल को फैक्टर जो है वो क्या है, फोलेट है. एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द रेप्लिकेशन एंड ऑल्सो फॉर द ग्रोथ पर्पज.
अगर न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस फॉर्मेशन ही नहीं होगा तो रेप्लिकेशन की प्रोसेस कैरी आउट नहीं हो सकती, और रेप्लिकेशन की प्रोसेस कैरी आउट करने के लिए न्यूक्लियोटाइड इम्पॉर्टेंट है, और न्यूक्लियोटाइड के बायोसिंथेसिस के लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट क्या है, फोलेट है। एंड डिफरेंट प्लांट मटेरियल्स हो सकते हैं या फिर ईस्ट एंड ऑल्सो सम बैक्टीरियल स्पेसीज प्रेजेंट इन द फूड, सॉरी प्रेजेंट इन द फर्मेंटेड फूड कंटेन्स फोलेट बायोसिंथेसिस पाथवे। जनरली जो भी मैमल्स होते हैं, मैमल्स में फोलेट सिंथेसिस की एबिलिटी नहीं होती, उनके अंदर फोलेट सिंथेसिस नहीं हो सकता या फिर विटामिन B9 सिंथेसाइज नहीं हो सकता। लेकिन फोलेट क्या होता है, न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस बायोसिंथेसाइज करने के लिए इम्पोर्टेंट होता है। सो मैमल्स कंप्लीटली डिपेंड करता है उसके डाइट पर, मतलब उसके डाइट के अंदर फोलेट कॉन्सेंट्रेशन होना बहुत इम्पोर्टेंट होता है। एंड दीज फोलेट सिंथेसिस बायोसिंथेसिस पाथवे या फिर फोलेट का कंपोनेंट हम फर्मेंटेड फूड में डालकर अगर ह्यूमन बींग कंज्यूम करता है तो उसकी रेप्लिकेशन और ग्रोथ ईजिली कैरी आउट हो सकती है। नेक्स्ट वन इज इंटेस्टाइनल पीएच बैलेंस। जनरली लार्ज हेल्दी इंटेस्टाइन हैज स्लाइटली एसिडिक पीएच। हमारे इंटेस्टाइन का जो भी पीएच है वो क्या होता है, एसिडिक होता है, विच डिस्ट्रॉय द प्यूट्रीफेक्टिव बैक्टीरिया, मतलब जो भी प्रोटीन प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया हो सकते हैं उसको वो क्या करता है, डिस्ट्रॉय करता है। दिस फर्मेंटेड फूड कंटेन्स लैक्टोबैसिलाई, एज वी हैव डिस्कस अर्लियर, जनरली लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया और लैक्टोबैसिलाई इज अ डोमिनेंट इन फर्मेंटेड फूड। ये लैक्टोबैसिलाई क्या करता है, इट प्रोड्यूसेस लैक्टिक एसिड एंड अदर बैक्टीरिया ईस्ट ऑल्सो प्रोड्यूस एसिड, एंड दीज प्रोडक्शन ऑफ एसिड हेल्प्स टू मेंटेन द पीएच ऑफ इंटेस्टाइन। इंटेस्टाइन का जो भी एसिडिक पीएच मेंटेन कर एसिडिक पीएच होता है वो एसिडिक पीएच मेंटेन करने के लिए लैक्टोबैसिलाई होगा या फिर अदर बैक्टीरियल स्पीसीज होती है वो क्या करते हैं, एसिड लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस करके पीएच मेंटेन करने का काम करती है। नेक्स्ट वन इज प्रोटेक्ट अगेंस्ट गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन। जनरली whenever we take different types of diet or due to some of the infection, the number of harmful microorganisms increases in the gastrointestinal tract. Now what happens, lactic acid bacteria has the anti-carcinogenic effect, it exerts anti-carcinogenic effect means it inhibits cancer initiation, matlab कैंसर की जो भी स्टार्टिंग पॉइंट है वो इनहिबिट करने के लिए या फिर स्टॉप करने की जो प्रॉपर्टी है वो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया में प्रेजेंट होती है, सो दैट इट कैन सप्रेस द इनिशिएशन और स्टार्टिंग ऑफ कैंसर, एंड ड्यू टू विच गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट कैन बी सेफ और प्रोटेक्टेड। सो फर्मेंटेड फूड विच कंटेन्स लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया can protect gastrointestinal infection or gastrointestinal tract from different types of infection. These are the different significance or advantages of fermented food. Thank you.